दोस्तों, रोज़ एक पौधा कार्यक्रम में आज खंडकारी लट्टा। अब खंडकारी का पौधा देखा होगा, वो ज़मीन में छोटा ज़मीन में रहता है वो पौधा। ये खंडकारी लट्ठा पौधा है, ये क्लाइंबर है। इसमें ये एक बेल जैसे चढ़ते जाता है। इसका ये देख लीजिए, इसका फल देख लीजिए। इसका इसका लाल मटर बैगन के नाम से भी कहते हैं। ये बैगन का परिवार है। इसका फूल देखेंगे ना, बैगन का फूल जैसे रहता है। इसका ये कच्चा फल देख लीजिए, कच्चा फल बैगन जैसा रहता है, लाइन लाइन बना हुआ रहता है इसमें। ये छोटा बैगन जैसा लगता है। इसमें बहुत ज़्यादा खाटा रहता है और ये बैगन का पत्ती जैसे नहीं रहता, इसका पत्ती थोड़ा सा अलग रहता है। इसके पत्तियों को पीछे भी खाटा रहता है। इसमें काटा अपन गुलाब का पौधा में खाटा इतना ज़्यादा शार्प रहता है, उसी के जैसे इसमें बहुत ज़्यादा खाटा रहता है। इसका तोड़ने टाइम में ये कांटा देख लीजिए। इसका कभी भी ये पत्ती तोड़ने टाइम में सावधानी से तोड़ना पड़ता है। इसका पत्ती की शेप देख लीजिए। वो कंटकारी पौधा से एक अलग पौधा है। इसमें बहुत सारा मेडिकल प्रॉपर्टीज़ बहुत ज़्यादा है। सर्दी, काशी, आस्थमा, ये सभी का ये सबसे अच्छा दवाई है। इसके अलावा ये पत्तियों को अपन रोज़ खा सकते हैं। ये पत्ती खाने से आपका आयु बढ़ जाता है। ये कंडकारी लट्टा का पत्ती ऐसे 10 एक पत्ती लेके उसके साथ थोड़ा सा नमक डाल के, पानी डाल के उबाल के पीने से, रोज़ पीने से टीबी ठीक हो जाता है। ये आस्थमा का सबसे पहले दवा है, अच्छा दवा है ये। इसके अलावा शरीर में कहीं सूजन रहता है वो ठीक हो जाता है। इसमें एलर्जी ठीक हो जाता है। इसके अलावा थायराइड का ग्लैंड्स में सूजन आता है वो ठीक हो जाता है। इसके अलावा ये एंटी कैंसर है। ये खंडकारी लट्टा पौधा का सोलनम टिलोपेटम, इसका क्लाइंबिंग ब्रिंजल के नाम से भी कहते हैं। इस पत्तियों को 10 एक पत्ती लेके थोड़ा काली मिर्च, थोड़ा जीरा, थोड़ा नमक डाल के, पानी डाल के उबाल के पीने से क्लाइमेट चेंज के कारण होने वाला सर्दी, जुकाम सब सही हो जाता है इसमें। कंडकारी लट्टा पौधा का ये फूल 10 एक फूल लेके उसके साथ थोड़ा पानी डाल के बॉइल करके, थोड़ा दूध डाल के उसमें शक्कर मिला के रोज़ पीने से मेल इनफर्टिलिटी ठीक होता है, स्पर्म काउंट्स बढ़ जाता है। इसके अलावा यूरिन के साथ स्पर्म्स बाहर निकलता है वो ठीक हो जाता है। रेस्पिरेटरी ट्रैक ठीक होता है, कफ जमा हुआ कफ सब बाहर हो जाता है। इसके अलावा लीवर मजबूत होता है। एक कंटाकारी लट्टा पत्तियों को सुखा के, चाव में सुखा के पाउडर करके, वो पाउडर को सुबह शाम हनी या घी के साथ खाने से शरीर में जमा हुआ कफ सब बाहर निकल जाता है, शरीर मजबूत होता है। ये कंडकारी लट्टा पौधा का ये फल है, ये कच्चा फल है। ये कच्चा फल को आप रात को मट्ठा में डाल के सुबह उसका निकाल के सुखा के 1-2 दिन अच्छा से सूखने के बाद दोबारा इसमें मट्ठा में थोड़ा सा नमक डाल के दोबारा डाल के फिर सुबह, रात को डाल के सुबह निकाल के दोबारा इसका अच्छा से सुखा के रख के इसे एक चिप जैसा बना के खा सकते हैं। ये कंडकारी लट्टा का ये पत्ती 10 एक पत्ती लेके, पत्ती नहीं वो है इसका पाउडर, आधा चम्मच का इसका पाउडर लेके उसके साथ सुकंडी, काली मिर्च,
पिपली, तीनों मिला के आधा चम्मच डाल के पानी डाल के उबाल के पीने से थ्रोट इन्फेक्शन ठीक होता है। रेस्पिरेटरी ट्रैक में कोई भी इन्फेक्शन होता है वो ठीक हो जाता है। लंग्स में जमा हुआ कफ सब बाहर निकल जाता है। 10 से 15 ये सोलनम ट्रिलोपेटम का, इसका ये पत्तियों को लेके उसका साथ 2 एक पिपली, 2 एक पान का पत्ता डाल के पानी डाल के उबाल के पीने से बुखार ठीक हो जाता है। छोड़ के आने वाला टिकार बुखार ठीक हो जाता है। ठंड बुखार के साथ ठंड ज़्यादा लगता है, वो वाली बुखार भी ठीक हो जाता है। इसके अलावा रेस्पिरेटरी ट्रैक में कोई भी परेशान होती है वो सब सही हो जाता है। सांस लेने में दिक्कत होता है वो ठीक हो जाता है। लंग्स में जमा हुआ कफ सब बाहर निकल जाता है। एक कढ़ाई में आधा चम्मच का घी डाल के उसके साथ 1 चम्मच को ये कंटाकारी लट्टा पौधा का पत्ती, 1 चम्मच का पत्ती पीस के डाल के उसका गरम करके उसके साथ थोड़ा सा काली मिर्च, जीरा, थोड़ा सा हल्दी डाल के पानी डाल के उबाल के पीने से सांस लेने में दिक्कत आता है वो ठीक हो जाता है। सर्दी, जुकाम, बुखार ठीक हो जाता है। एक कढ़ाई में तिल्ली का तेल डाल के उसके साथ एक कंटाकारी लट्टा पौधा का पत्तियों को पीस के पेस्ट बना के उसी को डाल के दोनों का मिला के बॉईल करके उसी तेल को स्किन डिसीज़ेस में लगाने से स्किन डिसीज़ेस, रैशेस, खुजली, ये सब इसका कारण होने वाला सभी बीमारी ठीक हो जाता है इसका लगाने से। एक कढ़ाई में तिल्ली का तेल डाल के थोड़ा सा राई, थोड़ा सा हींग डाल के उसके साथ खड़ी लाल मिर्च 2 एक तोड़ के डाल के उसके साथ ये कंटाकारी लट्टा का पत्ती 1 मुट्ठी भर डाल दीजिए। उसके साथ ये फूल भी डाल सकते हैं, फूल भी थोड़ा सा डाल के उसका अच्छा से थोड़ा सा गर्म होने के बाद उसके साथ थोड़ा सा लहसुन, काली मिर्च, जीरा, थोड़ा सा हरी मिर्च, ये चारों को एक पेस्ट बना के, एक पीस के पेस्ट बना के उसके साथ मिला के 2 एक टमाटर का भी उसको तोड़ के अंदर डाल के थोड़ा सा नमक डाल के पानी डाल के उसको उबाल दीजिए। उबालने के बाद एक सूप जैसा बन जाता है। इसका दक्षिण में इसका रसम भी कहते हैं। ये रसम, ये सूप बना के पीने से आपका रेस्पिरेटरी ट्रैक में कोई भी इन्फेक्शन, इसके अलावा लंग्स में जमा हुआ कफ सब बाहर निकल जाता है। इसके अलावा लीवर मजबूत होता है। ये सोलनम ट्रिलोपेटम का पत्तियों को पीस के फिर तो उसका ये इसका फल का बराबर साइज़ का इसका पाउडर लेके, ये फल का साइज़ है, इसी का फल का साइज़ है, इतना बड़ा साइज़ उसका ये पाउडर लेके रोज़ दूध के साथ पीने से वो एक नर्वेन टॉनिक होता है। नस सब मजबूत होता है। बहुत लोगों का हाथ पैर हिलते रहता है, नस कमज़ोर के कारण हाथ पैर हिलता है, वो ठीक हो जाता है। इसके अलावा रेस्पिरेटरी ट्रैक में कोई भी दिक्कत आता है वो ठीक हो जाता है। ये सोलनम ट्रिलोपेटम का घंटाकारी लट्टा पौधा का पत्तियों को पीस के उसके साथ ब्रह्मी का पत्ती दोनों का बराबर मात्रा में लेके पीस के आधा चम्मच तक लेके वैसे इसका दोनों पाउडर का मिला के आधा चम्मच लेके उसके साथ दूध के साथ पीने से ये एक मेमोरी बूस्टर है, मेमोरी पावर बढ़ जाता है। एक नर्वेन टॉनिक भी है। इसके अलावा शरीर में लंग्स में जमा हुआ कफ सब बाहर निकल जाता है। ये लाल मटर बैगन का ये पत्ती 2 से 3 पत्ती रोज़ छोटे बच्चे लोग के खाने के देने से, कच्चा खाने से मेमोरी पावर बढ़ जाता है। ये लाल मटर बैगन का पत्तियों को
कभी सीज़न में बहुत ज़्यादा पत्ती आता है, उसी समय इसका पत्तियाँ कलेक्ट करके उसके साथ तिल्ली का तेल डाल के उसका अच्छे से बॉईल करके इसका फ़िल्टर करके प्रिजर्व करके रख लीजिए। उसके बाद रोज़ आधा चम्मच रोज़ उसका पीने से शरीर में जमा हुआ कफ, लंग्स में जमा हुआ कफ सब बाहर निकल जाता है। इसके अलावा इसका पीने से आयु बढ़ता है। इसके अलावा इसका डाइजेशन प्रॉब्लम ठीक हो जाता है। इसका पीने से अच्छा डाइजेशन होता है। एक कढ़ाई में तिल्ली का तेल डाल के थोड़ा सा राई, थोड़ा हींग डाल के थोड़ा सा गर्म होने के बाद थोड़ा लहसुन अदरक का पेस्ट डाल के थोड़ा सा जीरा, एक दो टमाटर, थोड़ा सा नमक डाल के थोड़ा सा उसका अच्छे से गर्म करके फ्राई करके उसके साथ ये घंटाकारी लट्टा का पत्तियों का डाल के उसका भी अच्छे से गर्म करके मूंगफली थोड़ा सा डाल के मूंगफली का थोड़ा सा पहले फ्राई करके उसके साथ मिला के वो सबका मिक्सी में डाल के एक चटनी जैसे बना के थोड़ा नमक डाल के चटनी जैसे बना के खाने से शरीर में जमा हुआ सब कीटाणु सब बाहर निकल जाता है। शरीर में कभी कभार कुछ ना कुछ नया नया बीमारी आते रहता है, ऐसे बीमारी नहीं आता है। इसके अलावा लंग्स में जमा हुआ सब कफ सब बाहर निकल जाता है, शरीर का गर्म देते हैं। घंटाकारी लट्टा का पत्तियों को मक्खन में बटर डाल के अच्छा से बॉईल करके उसी का एक चम्मच रोज़ पीने से अस्थमा ठीक हो जाता है। इसके अलावा ये घंटाकारी लट्टा का ये पत्तियों का पाउडर मार्केट में मिलता है, वो पाउडर को आधा चम्मच लेके उसके साथ घी मिला के रोज़ खाने से अस्थमा ठीक हो जाता है। शरीर में एलर्जी के कारण खुजली होता है, उसका कारण रैशेस हो जाता है, वो सब ठीक होने के लिए ये घंटाकारी लट्टा का पत्तियों का पीस के बिना पानी डाले पीस के उसके साथ नारियल का तेल डाल के थोड़ा सा बॉईल करके उसी का शरीर में लगाने से एलर्जी के कारण होने वाला खुजली सब में लगाने से, रैशेस में लगाने से जल्दी ठीक हो जाता है। ये घंटाकारी लट्टा सोलनम ट्रिलोपेटम रोज़ लेने से उसका लंग्स मजबूत होता है, लीवर मजबूत होता है, हड्डियाँ मजबूत होता है।